all. I welcome you to the 11th lecture of this casting process. My name is Divyansu Pandey. I've done my master's from IIT Kanpur. I'm having 3 years of teaching experience, currently working on detective project as an assistant professor in Engineering College, Allahabad. So in today's lecture, I've added only questions based on previous year papers, because till now we have covered all theory part and all the conceptual sections. So today is the last lecture of this casting process. And till now, we have covered all the topics according to the GATE syllabus and some public sector exam syllabus. And I would like to say that you need to do practice a lot for gaining confidence in this subject, or in every subject. If you are studying any subject for first time or second time, you need to do practice so that you can gain confidence. Okay. And so for now, you can solve questions from any book, from any source, Google करके आप कहीं से भी question ढूंढ के solve कर सकते हो. In future, we will try to give you a question booklet also, some kind of question module for practice purpose. But for now, you need to do practice from any source. And if you are facing difficulty in solving any kind of question, any kind of problem, then you need to share that problem in that Telegram group, or you can also write in comment section if you are facing any kind of difficulty in solving the previous year questions or any kind of questions. So we will try to help you out in every situation. So just put your doubt, put your question in the Telegram group, or you can also write in comment section. Okay. So this first question which I have added is from GATE 2019. So it is basically from the topic which we have covered in last lecture, the defect one, and we need to match the each defect with the proper reason behind it. So section 1 is just telling us about the defect, and section B is just telling us about the reason for that defect. So we need to write the correct match. So let's start with the first one, which is P. So P is written blowhole, and we have seen last lecture that blowhole is caused by this comes into gas defect, because when gas entrapped gas leave the casting, it leaves some impression over the surface of your casting, and that is termed as blowhole. So blowhole, any kind of blowhole, when you read any kind of blowhole defect anywhere, you the thing you should come in your mind is gas defect. So gas defect hota kaise hai, jab ye impression kab banega, jab aapke jo bhi agar aapka jo mold hai wo gas ko escape na hone de. If your mold is not able to provide proper passes for escaping of the entrapped gases, तो gas क्या करेगा, वो आपके जो भी आपका molten metal है, ठीक है, molten metal है, उसके अंदर वही बना रहेगा, और जब solidify होगा तब वो try करेगा बाहर निकलने का, और बाहर निकलने के बाद आपके surface पर impression छोड़ जाएगा. So this is because of poor permeability. Okay, so P के लिए आप match करोगे 3. Okay, I think this is clear. ये सब सारी चीजें हम लास्ट लेक्चर में कवर कर चुके हैं. वी हैव ऑलरेडी सीन ऑल दिस थिंग इन प्रीवियस लेक्चर. सो इट विल बी, इफ यू हैव सीन लास्ट लेक्चर, देन फॉर यू इट विल बी वेरी इजी टू गिव द राइट आंसर, बिकॉज़ आई हैव डिस्कस्ड ईच एंड एवरीथिंग. ओके, सो इफ यू आर नॉट वॉच द लास्ट लेक्चर टिल नाउ, सो आई विल से दैट फर्स्ट वॉच दैट वीडियो, देन कंटिन्यू दिस 11th लेक्चर. ओके, नाउ क्यू, मिश्रण. तो मिश्रण के बारे में हमने पढ़ा था. इन मिश्रण वी हैव स्टडीड दैट इफ the molten metal gets solidified before reaching each and every corner of your mold cavity, then this kind of defect is known as Misran defect. Okay, so when this Misran will happen, now we have to choose the correct option based on this thing given. Okay, so isme se jo sahi hai wo hame chunna hai. So what we have studied, that in Misran defect the molten metal gets solidified before reaching each and every corner part of your mold cavity. So this problem may cause because of this insufficient fluidity also. Because molten metal kya hota hai, unka temperature jaldi cool ho jata hai. So when cooling, what happens, the property of fluidity decreases, because the molten metal is not able to flow enough to reach in each and every corner. So you can say yes for Q, 4 is the correct reason according to this option. तो आपको ऐसे भी देखना होता है कि आप जो डिफिनेशन एकदम से पढ़े हो उससे रिलेट भी कोई चीज कर रहा है, तो वो भी उस ऑप्शन में आपको देखना होता है कि क्या करेक्ट है. ओके, अब आपको नो, आई हैव स्टडीड दैट इफ मोल्टन मेटल गेट सॉलिडिफाइड बिफोर रीचिंग ईच एंड एवरी कॉर्नर, दैट वाज ओनली डिफिनेशन. सो फ्रॉम दिस ऑप्शन देयर इज नथिंग रिटन अबाउट सॉलिडिफिकेशन पार्ट, बट
insufficient fluidity is related to that thing only. If molten metal gets solidified before reaching each and every part, it means it has insufficient fluidity. क्योंकि fluidity यही बताता है कि कितने part तक आपको molten metal cover कर रहा है. Okay, I think this Q is also clear. Now hot tier. So in hot tier, we have seen some kind of crack over the surface. We have seen in last lecture some kind of crack over the surface, and this was because of lack of support from your mold. So support नहीं मिल रहा है, मतलब collapsibility आपकी poor है आपके mold की. And second is the reason of differential solidification, which I will tell in next question. So Q और R, तो R का आप कहोगे कि one is the correct answer. अब यहाँ पे वन के जगह पर कुछ और भी हो सकता था, ठीक है. वन के जगह पर हो सकता था डिफरेंशियल सॉलिडिफिकेशन. ओके, इसमें क्या होगा कि अलग अलग सेक्शन में अलग रेट से सॉलिडिफिकेशन हो रहा है. ओके, तेजी से सॉलिडिफिकेशन हो रहा था, तो बिकॉज ऑफ दैट उसके वजह से भी क्रैक फॉर्मेशन हो सकता है. बट यहाँ पर एक ऑप्शन है पुअर कोलैप्सिबिलिटी, जो हमने देखा था कि इसका रीजन जो है पुअर मोल्ड डिजाइन भी होता है, जो हमने लास्ट लेक्चर में डिस्कस कराया था. तो दैट्स व्हाई आई कैन से दैट one is the correct match for this R or R option. ठीक है, now wash. अब wash में हमने क्या देखा था भाई, wash में क्या होता था, molten metal जब आता था and it take away some amount of sand from your mold cavity. So this was because of erosion. ठीक है, तो ये match हो गया आपका. So this is the correct match for this question number 26. 3, 4, 1, 2. So this kind of matching questions were asked in last 10 year papers. So or aap dekhoge ki agar if you solve last 10 year questions, you will see that this matching part get repeated in every year, because there are some set of questions and they just jumble that questions again and ask in different manner. Ab jaise isme pucha hai ki char option de diye hai, blow hole, mishran, hot tier, wash. क्या पता नेक्स्ट ईयर में केवल ब्लो होल और मिश्रण लेने और यहाँ के जगह पर कोई और दूसरा ऑप्शन लेने. सो दे विल दे जस्ट जंबल आउट द प्रीवियस क्वेश्चंस एंड आस्क इन डिफरेंट मैनर. सो इफ यू प्रैक्टिस दिस मैचिंग पोर्शन फ्रॉम लास्ट 10 इयर्स, यू शुड बी श्योर दैट देर वुड नॉट बी एनी क्वेश्चन जो कि आपको डिफिकल्टी में डालेगा आने वाले एग्जाम्स में, क्योंकि उसी से जंबल आउट करके वो क्वेश्चन सेट बना देते हैं, जैसा मैंने देखा, जैसा ऑब्जर्वेशन है. ओके, क्योंकि कुछ ही इंपॉर्टेंट पैरामीटर्स है, कुछ ही इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टीज है जिसके बेस्ड मैचिंग क्वेश्चन आते हैं. सो यू नीड टू फोकस ऑन दैट पोर्शन. सो फॉर दिस मैचिंग काइंड ऑफ क्वेश्चन, यू नीड टू राइट डाउन द होल प्रीवियस 10 ईयर्स ऑफ मैचिंग क्वेश्चन एंड यू विल सी इफ यू सॉल्व 2010 टू 2015 मैचिंग क्वेश्चन एंड इफ यू देन आफ्टर दैट इफ यू आर गोइंग टू सॉल्व द 2017 मैचिंग क्वेश्चन, you will see that 2017 question is totally based on previous 5 year question. पांच वाला आप कर लियो ना, उसी पे बेस मिलेगा आपको. ये मैं मैन्युफैक्चरिंग कास्टिंग की बात कर रहा हूँ. ओके, सो नाउ क्वेश्चन नंबर 27. सो दिस इज अ न्यूमेरिकल काइंड ऑफ क्वेश्चन. सो रेशियो ऑफ सॉलिडिफिकेशन टाइम ऑफ अ सिलिंड्रिकल कास्टिंग, हाइट और रेडियस बराबर है ऑफ दैट ऑफ अ क्यूबिकल कास्टिंग, क्यूबिक कास्टिंग of side 2 times the height of cylindrical casting is. So first of all, we need to write the expression of this cylindrical casting. So इसमें पूछा है कि आपको solidification time का ratio बताना है cylindrical casting और cubical casting के लिए. थोड़ी noise आ रही है पीछे से, sorry about that. Because currently I am staying on in my apartment and there are other families also. Okay, so see solidification for cylinder. So it would be k times v upon a the whole square, and we know that the volume of cylinder is pi r square h, and niche kya likhenge aap, surface area, so 2 pi r square plus this is a if you take a cylinder like this, so the area of top and bottom surface is pi r square, and plus the curve area of the curved surface is 2 pi r h. Okay, now you need to simplify this one. So after simplifying, you need to put the value of h is equal to r. So simply I'm writing everything in form of h. So pi h cube upon 2 pi h square plus 2 pi h square again.
और इसको आगे लिखोगे तो आप लिख सकते हो k टाइम्स इन साइड ब्रैकेट h अपॉन 4. ओके, आई थिंक दिस इज क्लियर. सो लेट्स से दिस इज इक्वेशन नंबर 1 एंड दिस इज फॉर योर सिलेंडर. नाउ आई एम गोइंग टू राइट द एक्सप्रेशन फॉर क्यूब. I'm not able to write in a straight line by using this tablet. Sorry for that. Cubic. Okay. So again, k times. और यहाँ पर आपका वॉल्यूम क्या हो जाएगा? A cube. And this one will be 6a square surface area का होल स्क्वायर. यहाँ पे स्क्वायर कर लगा दीजिएगा, ये सब स्क्वायर रहेगा ऊपर. Okay. And now what you will get? You will get k times. Now it was written that the side of cubic casting is 2 times of height of cylinder casting. So let's write all this thing in form of h. So yahan se agar a cancel ho jao, out ho jayega, to yahan bachega upar a, to a ke jagah par maine likh diya 2h and niche hoga 6 aur whole square. And this is equation number 2. Now divide equation number 1 by 2 because we need to find out the ratio of cylinder to cube. Theek hai. So let me write this thing here. मैं यहां लिखता हूं. So T, CY means cylinder and CU means cube. So K से K cancel out हो जाएगा and you will get H upon 4 का whole square upon H upon 3 का whole square equal to 9 upon 16. So this will be the ratio. इसको आप अगर थोड़ा सा सिंप्लीफाई करोगे तो 0.56 समथिंग आएगा आपका आंसर. आप जब डिवाइड करेंगे 16 से 9 में तो दिस विल बी योर आंसर. ओके, सो दिस क्वेश्चन वॉज बेस्ड ऑन दिस सॉलिडिफिकेशन कॉन्सेप्ट. तो ये फॉर्मूला हमने जो पढ़ा था सॉलिडिफिकेशन का, कोई नो इक्वेशन जो मैंने पढ़ा था, हमने पढ़ा था, दिस क्वेश्चन वॉज बेस्ड ऑन दैट ओनली. ओके, आई थिंक दिस इज क्लियर. दिस इज योर आंसर 0.56. And whenever I start any question, just first of all, you need to solve that question by yourself. मैं हमेशा repeat करता हूँ ये चीज, जिससे कि practice आपकी हो, क्योंकि आपको gain अगर करना है तो you need to do practice. So whenever I start solving any question, first of all, you need to solve. And if you face any kind of difficulty, then you need to see where you are doing mistakes. Not before that. Okay. So जैसे अभी ये वाला question आप फिर से खुद से पहले attempt करिए and मैं solve कर रहा हूँ. अगर आपको problem आती है तो मेरा solution आप देख सकते हैं. The question is, सिलिंड्रिकल राइजर ऑफ 6 सेंटीमीटर डायामीटर एंड 6 सेंटीमीटर हाइट. यहाँ पर डायामीटर और हाइट दोनों बराबर है, एच इक्वल टू डी. ठीक है, तो ये आपका साइड राइजर का केस हो जाएगा. ओके, सिलेंडर राइजर ऑफ 6 सेंटीमीटर डायामीटर एंड 6 सेंटीमीटर हाइट हैज टू बी डिजाइंड फॉर अ सैंड कास्टिंग मोल्ड फॉर प्रोड्यूसिंग, दिस इज प्रोड्यूसिंग बेसिकली. For producing a steel rectangular plate casting of this dimension, having a solidification time of this, the solidification time of the riser is. अब इसमें पूछा गया है कि जो आपका riser है उसका solidification time कितना होगा. ठीक है, so I think question आपको clear होगा. तो सबसे पहले हम expression लिख देते हैं कि ये हमारा जो casting है इसका solidification time का क्या होगा relation, and then we will write the relation for a solidification time of the casting, and then we by taking ratio of both equation, we can find out what will be the solidification time of this casting. क्योंकि dimension वगैरह सब कुछ तो given ही है, कोई problem नहीं है. So let's write the equation for TSC for casting, which is 1.36. और ये किसके बराबर होगा? पहले तो volume लिख देते हैं. तो volume will be 10 multiplied by 10 multiplied by 2. So this is your volume. Now you will write the surface area. K times बाहर के लिखना है आपको. सरफेस एरिया में क्या होगा? 6 फेसेज होते हैं आपके किसी भी ऐसे शेप में. तो आप क्या करोगे? 2 times 7 into 10 plus 2 times 10 into 2 plus 2 times 2 into 7 की पावर 2. थोड़ा सा सिंप्लीफाई करके आगे लिखते हैं. सो के और ऊपर आ जाएगा 140. ठीक है, नीचे यहाँ पर पहला वाला टर्म 140 हो जाएगा, दूसरा वाला टर्म 40 हो जाएगा. सो 140 और 40 180 हो गया.
और तीसरा वाला टर्म अगर आप देखो तो 28 हो जाएगा, एंड 180 और 28 आपका हो जाएगा 208 की पावर 2. सो 1.36 इक्वल टू दिस, लेट्स से दिस इज योर क्वेश्चन नंबर 1. ओके, नाउ एवरीथिंग इज क्लियर. नाउ लेट्स राइट द इक्वेशन फॉर दिस राइजर. तो राइजर के लिए आपको मैंने इतनी कंडीशन जो बताई थी, अब थोड़ा सा उसको इस्तेमाल करते हैं टू मेक दिस क्वेश्चन इजी. ओके, सो वी स्टडीड अबाउट राइजर, एंड फर्स्ट ऑफ ऑल लेट मी राइट द इक्वेशन ऑफ कोलिनोब इक्वेशन विच इज वी अपॉन ए का होल स्क्वायर. नाउ वी हैव सीन दैट फॉर ऑप्टिमल कंडीशन, एंड दिस इज गिवन दैट एच इज इक्वल टू डी, इट मीन्स दिस इज द कंडीशन ऑफ साइड राइजर. एंड फॉर साइड राइजर वी हैव सीन दैट वी अपॉन ए रेशियो वॉज इक्वल टू डी अपॉन 6. So this thing we have derived. So I'm going to use this concept directly here. अब यहाँ पर अगर directly use करोगे तो आपको पूरा volume और area का ratio यहाँ पर नहीं निकालना पड़ेगा, क्योंकि ये चीज़ हम पहले ही पढ़ चुके हैं कि optimal condition के लिए volume और area का जो ratio आता है वो d by 6 आता है. We have already derived. अगर आपको नहीं ये याद है कोई बात नहीं, you need to write everything in this V upon A formula. Volume के जब पर आप लिखोगे pi r square h, area के जब पर क्या लिखोगे, यहाँ पर cylindrical riser है. ठीक है, तो अब ये वाला कंडीशन आपको ध्यान देना पड़ेगा. ठीक है, ये आपका साइड राइजर का केस है. तो साइड राइजर का आप एरिया लिखोगे जिसमें टॉप और बॉटम दोनों कंसीडर करते हैं, 2 पाई आर स्क्वायर प्लस 2 पाई आर एच, एंड आफ्टर सॉल्विंग यू विल गेट डी अपॉन 6 ओनली. ओके, सो आई एम गोइंग टू राइट डायरेक्टली हियर. सो टी एस राइजर इक्वल टू k times, and what is your d? d is 6, so 6 upon 6 ka whole square, matlab 1 ka whole square ho jayega. Equation number 2 ho gaya. Now we need to find out this tr value. So let's divide 2, equation number 2 by 1. So 2 ko aap 2 by 1 nikaliye yahan pe. So tr upon, and this one value, this is 1.36, yahan pe simple likh do 1.36 equal to, थोड़ा सा यहाँ पे ध्यान दीजिएगा. अब ये रेसिप्रोकल में लोगे तो 208 ऊपर चला जाएगा और 140 नीचे आ जाएगा, और इसका हो जाएगा होल स्क्वायर. नाउ आफ्टर सॉल्विंग यू विल गेट वैल्यू ऑफ टी आर, एंड विच विल बी इक्वल टू अप्रोक्सीमेटली 3 मिनट्स. सो इन दिस वे यू कैन सॉल्व दिस प्रॉब्लम. अब थोड़ा सा देखिए, आपको अगर थोड़ा सा ये सब चीजें पता है कि साइड राइजर का कंडीशन क्या था, टॉप राइजर का कंडीशन क्या था, तो इससे चीजें और आसान हो जाती है, कैलकुलेशन इतना लंबा नहीं करना पड़ेगा. ओके, और अगर आपको मान लीजिए नहीं याद आ रहा है, कंफ्यूजन है, देन यू कैन ऑल्सो सॉल्व बाई पुटिंग द वैल्यूज ऑफ वॉल्यूम एंड एरिया. ओके, सो क्वेश्चन नंबर 28 इज क्लियर. नाउ लेट्स मूव टूवर्ड्स क्वेश्चन नंबर 29. सो अगेन यहाँ पर मैंने वही चीज, एक और क्वेश्चन पूछा गया था 2014 में, एंड यू कैन सी द रिपीटेशन. दिस क्वेश्चन वॉज आस्क्ड इन 2019, जिसमें मिश्रण, हॉट टीयर, वॉश एंड ब्लो होल के बारे में बात किया गया है, एंड 2014 अगेन ब्लोहोल्स है और टीयर्स है. दो चीज तो कॉमन आ गया ना आपका, आई थिंक श्रिंकेज भी था इसमें. नो, श्रिंकेज इज नॉट देयर. तो दो चीज देखिए, मैं बोला था आपको ये जंबल आउट करते हैं. सो इन 2014 ओनली दे आस्क सच काइंड ऑफ क्वेश्चन, एंड इन 19 अगेन दे आस्क सेम काइंड ऑफ क्वेश्चन बाय जस्ट चेंजिंग दिस टू थिंग. ये दो चीज केवल बदला है, बाकी हॉट टीयर और ब्लोहोल उसी ऑप्शन में वैसे का वैसा है. So that's why I'm saying that for this matching question, you need to solve all previous 10-year questions and write it down on your notes, and आप उसको समझ के सॉल्व करिए, डटिएगा मत. तो आपको आगे रिविजन जब आप करोगे तो इट वुड बी ईजी फॉर यू फॉर रिवाइज ऑल दिस थिंग बिफोर द एग्जामिनेशन. तो ऐसी चीजें, थोड़ा सा स्ट्रेटेजी ये सब आप फॉलो करेंगे तो मैचिंग के लिए प्रॉपर स्ट्रेटेजी यही है कि आप प्रीवियस 10 ईयर का क्वेश्चन देखिए, पेपर देखिए, और जो भी मैचिंग वाले क्वेश्चन है उसको एक जगह देख लीजिए. आप देखेंगे सब कुछ रिपीट होता है, ये कास्टिंग और पूरे मैन्युफैक्चरिंग में ऐसा है. ठीक है, तो ऐसे क्वेश्चन फिर आपके गलत होने के चांसेस बहुत कम हो जाएंगे, क्योंकि मैन्युफैक्चरिंग इज अ वेरी वीक सब्जेक्ट. सो इट वुड बी वेरी डिफिकल्ट टू रीड ईच एंड एवरी सेंटेंस ऑफ योर बुक, बट बाय ऑब्जर्विंग प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस आपको पता चल जाएगा कि इन ईच टॉपिक देर आर सर्टेन क्वेश्चंस, वही क्वेश्चन वो पूछते हैं, उन्हीं से बेस्ड क्वेश्चन पूछते हैं. तो आप जब क्वेश्चन देखेंगे ना प्रीवियस ईयर का, तो आपको समझ में आएगा. सो आई हैव ऑब्जर्व दिस थिंग दैट द मैचिंग पार्ट जो आता है वो जंबल आउट पुराने ईयर वाला ही होता है. तो जैसे मैंने एग्जांपल आपको यहीं पर दिया, 2014 का भी क्वेश्चन मैं सॉल्व कर रहा हूँ. आई हैव सॉल्व द क्वेश्चन ऑफ 2019 इन प्रीवियस स्लाइड्स, एंड यू कैन सी दैट टू ऑप्शंस आर मैचिंग ईयर.
द ब्लो होल एंड योर हॉट टियर. तो इसी तरीके से और भी क्वेश्चन देखोगे उसमें भी ऐसे मैच मिल जाएगा. तो अगेन एक ऐसे स्टार्ट करते हैं. सो लेट्स स्टार्ट विद पी. पी इज हॉट टियर. सो हॉट टियर, फॉर हॉट टियर आई हैव टोल्ड यू दैट दिस इज कॉज्ड बिकॉज ऑफ पुअर मॉल्डिंग डिजाइन. तो यहाँ पर पुअर मॉल्डिंग डिजाइन से रिलेटेड कोई ऑप्शन नहीं लिखा हुआ है. तो चलो कुछ और अब चीजें हमने पढ़ा था. हमने पढ़ा था भाई अगर डिफरेंशियल कूलिंग रेट है, मतलब अलग अलग रेट से कूलिंग हो रहा है, कोई जल्दी हो रहा है कोई दूर हो रहा है, तो दोनों के बीच में, दोनों में कॉन्ट्रेक्शन अलग रेट से होगा और बीच में क्रैक फॉर्मेशन आ जाता है. ठीक है, तो ये भी चीज हमने, हमें पता है कि भाई हॉट टियर इसकी वजह से भी होती है. सरफेस पे टियर होता है. हॉट टियर का मतलब ये, हॉट टियर कहीं भी लिखा है तो इट मीन्स द टियर ऑन द सर्फेस. ओके, एंड यू कैन सी द प्रीवियस लेक्चर्स फॉर मोर डिटेल्ड एक्सप्लेनेशन ऑफ दिस हॉट टियर. सो इन दिस ऑप्शन यू कैन सी ओनली इम्प्रॉपर फ्यूजन, नो. लो परमेबिलिटी, नो. दिस इज रिलेटेड टू योर गैस डिफेक्ट. वॉल्यूमेट्रिक कॉन्ट्रेक्शन, दिस इज रिलेटेड टू योर श्रिंकेज. नाउ द फोर्थ ऑप्शन विच इज डिफरेंशियल कूलिंग रेट, यस दिस इज द करेक्ट वन. बिकॉज ऑफ दिस क्रैक मे फॉर्म ओवर योर सर्फेस, कास्ट सर्फेस. सो पी मैचेज विद ऑप्शन फोर. नाउ क्यू. सो क्यू इज टॉकिंग अबाउट श्रिंकेज. सो श्रिंकेज विल हैपन बिकॉज ऑफ कॉन्ट्रेक्शन. So in option 3 it is written volumetric contraction both in liquid and solid stage. So this is a correct matching for this option number Q. So aap aise padh ke aaram se match karenge, hadbadana nahi hai. Maan lijiye aapko 3 mein se 4 mein se 3 aata hai. So first of all match all 3 and the remaining ones will be automatically matched with the last option jo bhi aapka remain bach raha hai. To is tarike se bhi hota hai, koi zaruri nahi hai matching mein aapke 4 aa rahe ho. Kabhi kabhi kya hota hai ki aapko 3 aata hai. To match out the correct thing. And sometime you can see also like if four matching is there and you know only two correct one and you see a combination ki ek hi aisa combination hai jisme do ki matching mil rahi hai aapko, so obviously that option will be correct. So you need to solve the question based on the options also. Ki option bhi aapko check karke question solve karna hai. Gate is a examination or gate is a kind of examination where they also test your aptitude. So you need to solve questions by observing your options, by reading the all data, by balancing all units. So is type ke bhi bahut se questions aate hain. Kabhi kabhi aise question aate hain ki aapne, you have not covered that portion, but by only watching out the units and unit balance karke aap uska answer nikal lete ho. To ye common sense ki cheeze hai, aptitude ki cheeze hai jo practice se aati hai. Okay, so P, Q and R. R is blow holes. So blow holes और अगेन लाइक पुअर परमिएबिलिटी. तो यही है ऑप्शन नंबर दो. अरे क्यू के लिए दो नहीं होगा भाई, क्यू के लिए वॉल्यूमेट्रिक 3 है. ठीक है, तो ऐसा मिस्टेक आप मत करना जैसा मैं कर रहा हूं यहाँ पे. ओके, सो पी के लिए हॉट टियर्स का 4 था, क्यू का श्रिंकेज का 3, तीसरे में बोला गया वॉल्यूमेट्रिक कॉन्ट्रेक्शन, एंड आर इज फॉर ब्लो होल्स विच वन इज परमिएबिलिटी, एंड नाउ एस विच इज कोल्ड सेट. And if you remember, in last lecture we have seen something about cold set, and I mentioned about thing that if in a casting there is two gate number one, gate number two, and this molten metal comes from this side, this molten metal comes from this side, and in between the few they get solidified before fusing properly. Then what happened? Some crack may form in between these two surfaces. And this thing will happen because of improper fusion. I've told you in last lecture. Improper fusion के वजह से ये होता है, पहले solidified हो जाते हैं. Okay, और ये यहाँ पे mix-up नहीं हो पाते दोनों fluid. Although the both fluid are of same metal, but because of solidification, they are not able to fuse properly. तो इसकी वजह से यहाँ पर एक crack formation हो जाता है. So the reason behind this is written in option number 1, improper fusion of two stream of liquid metal. So because of this cold set happens. So ye bhi humne kal dekha tha kal previous lecture. So this is your correct match. Piece 4, 3, 2, 1. Okay, so I think ye cheez aapka clear hoga 29th question mein. Now let's move to question number 30. अब यहाँ पर क्या है, जैसे मैंने आपको बताया था, आफ्टर कवरिंग ईच कास्टिंग प्रोसेस आई हैव एडेड सम एप्लीकेशंस आल्सो. व्हाई आई हैव एडेड सम एप्लीकेशंस, बिकॉज़ आई हैव सीन दैट इन प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस एंड मेनी अदर एग्जामिनेशन दे आल्सो आस्क द क्वेश्चन बेस्ड ऑन एप्लीकेशन. सो आपको एप्लीकेशन का भी आइडिया होना चाहिए. ओके, और अगर मान लीजिए अब इतने ज्यादा एप्लीकेशन है आप सब नहीं देख पाते हो, बट इफ यू नो बेसिक्स अबाउट द कास्टिंग प्रोसेस देन यू कैन ज्वाइन, यू कैन
कनेक्ट द डॉट्स, ओके यू कैन कनेक्ट द डॉट्स। हाँ ये वाला चीज डाई कास्टिंग है, तो डाई कास्टिंग में इंटीग्रेट शेप वगैरह मतलब कॉम्प्लेक्स शेप भी हम बना सकते हैं, ओके एक्यूरेसी काफी अच्छी होती है। सो वेयर डू वी नीड एक्यूरेसी इन दिस ऑप्शन यू कैन ओनली से, ओके सो लेट्स स्टार्ट विद सैंड कास्टिंग। सो सैंड कास्टिंग इज बेसिकली यूज फॉर बिग कास्टिंग, जहां पे बहुत ही ज्यादा एक्यूरेसी का मतलब ना हो, फॉर देयर वी यूज सैंड कास्टिंग। सो बाय ऑब्जर्विंग दिस डायग्राम वी कैन से टर्बाइन ब्रश नो एक्यूरेसी जरूरत होगी, आईसी इंजन भी, अरे यार आईसी इंजन में कैसे हम बना देंगे, वहां पे भी एक्यूरेट होना चाहिए चीजें, और कॉम्प्लेक्स होता है आईसी इंजन में पार्ट, तो डिफिकल्ट है। पुलिस में ये तो मतलब सिमेट्रिकल पार्ट जैसा लग रहा है, तो इसको सेंट्रिफ्यूगल से बना सकते हैं। लार्ज बेल्स, तो ये ऑप्शन हमारा करेक्ट मैच हो रहा है ऑप्शन नंबर पी के लिए। सो पी इज फॉर थ्री। सो सैंड कास्टिंग से आप घंटा बना सकते हैं बड़ा सा, लार्ज बेल, घंटा मतलब कुछ नहीं भाई, लार्ज बेल्स का मतलब मैं बता रहा हूँ, बड़ा सा अगर कोई घंटी है उसको आप बना सकते हो, ठीक है। सो पी मैचेस विद थ्री। नाउ क्यू, सेंट्रिफ्यूगल कास्टिंग, इसके लिए हमने पढ़ी रखा था भाई, अगर कोई सिमेट्रिकल कास्टिंग है तो उसको आप बना सकते हो, और असिमेट्रिकल कास्टिंग है उसको भी बना सकते हो सेंट्रीफ्यूजिंग कास्टिंग से। तो ऑब्वियसली यहाँ पे पुली की बात कर रहे हैं, पुली तो एक तरीके से रिम होता है, और पुली का हमने देखा ही था सेमी सेंट्रीफ्यूगल से आप बना सकते हो अगर स्पोक्स वाली पुली बनानी है आपको, तो ठीक है। तो यस क्यू मैचेस विल फोर। इन्वेस्टमेंट कास्टिंग, मैंने साफ साफ बताया था इन्वेस्टमेंट कास्टिंग आपका टर्बाइन ब्लेड्स के लिए यूज होता है, लिखा भी है आपने नोट्स में होगा, प्रीवियस लेक्चर्स में आप देख सकते हो। सो आर मैचेस विल वन। Now, die casting remain IC engine, complex shape, die casting से बनाते हैं कई components उसके, okay. So options देखकर आपको भी थोड़ा सा दिमाग लगाना पड़ सकता है, तो इसके लिए आप ready रहिएगा, and this kind of things happen with, occurs with practice. तो ये जो भी चीजें हैं ऐसा आपको प्रैक्टिस हो करने से आदत में आ जाएगी, ओके सॉरी फॉर द नॉइज अगेन। ओके नाउ क्वेश्चन नंबर 31। ये क्वेश्चन मैं इसलिए मैं आपको जब क्वेश्चन पढ़ा रहा था तभी मैंने बताया था, क्योंकि देर इज अ सिंगल एलोयंस विच इज प्रोवाइडेड इन नेगेटिव वे ऑन द पैटर्न, ओके एंड दिस क्वेश्चन वाज आस्क्ड इन गेट 2013। सो नेगेटिव एलोयंस इज प्रोवाइडेड ऑन द पैटर्न टू टेक केयर ऑफ, कौन सी चीज को ध्यान में रखते हुए वी प्रोवाइड नेगेटिव एलोयंस। सो डिस्टॉर्शन एलोयंस, नो देर इज नथिंग अबाउट नेगेटिव एलोयंस इन डिस्टॉर्शन एलोयंस, ओके इसमें हमने नेगेटिव की बात नहीं करी थी, इसमें क्या था, जिधर डिस्टॉर्शन होता था उसके ऑपोजिट डायरेक्शन में आप बेंड कर दो अपने कंपोनेंट को, दैट विल बी कंसीडर्ड एट डिस्टॉर्शन अलायंस। ड्राफ्ट अलायंस क्या था, इट वाज एंगुलर अलायंस था इजीली रिमूवल के लिए। मशीनिंग अलायंस वाज लाइक वी गिव सम एक्स्ट्रा मटेरियल, एक्स्ट्रा अमाउंट ऑफ मटेरियल इन योर पैटर्न, सो दैट वी कैन मशीन आउट, सो दैट वी कैन रिमूव द सर्फेस डिफेक्ट एंड ऑल, ओके। सो this was also for this we provide positive allowance, negative allowance nahi dete hain, hum extra surface add karte hain। now the shake allowance, shake allowance mein kya hota hai, when you before removing the pattern what we do, we shake our mold a little bit, and because of that the cavity size increases, so that's why we don't want to increase the cavity size, we want our casting our proper dimension, okay that's why we reduce the size of pattern taking consideration of shake allowance, okay। तो आई थिंक ये चीज क्लियर होगा, और ये बड़े अच्छे से मैंने जब लेक्चर लिया था तो आप इस चीज को मैंने बताया था, क्योंकि जब कोई चीज एकदम से अलग होती है ना, जैसे नेगेटिव अलायंस एकदम से अलग से हटकर आ रहा है, तो वो एग्जामिनर्स को अट्रैक्ट करता है, तो उसे वो क्वेश्चन पुट अप कर सकता है, ओके। तो 30 नंबर क्वेश्चन नंबर 31 इज क्लियर। नाउ क्वेश्चन नंबर 32। अ क्यूब शेप्ड कास्टिंग सॉलिडिफाइज इन 5 मिनट्स, ठीक है। द सॉलिडिफिकेशन टाइम इन मिनट्स फॉर अ क्यूब ऑफ सेम मटीरियल विच इज 8 टाइम्स हैवियर देन द ओरिजिनल कास्टिंग, ठीक है। तो सबसे पहले जो दिया हुआ है उसके लिए एक्सप्रेशन लिखते हैं, फिर बाद में इसका भी लिख लेंगे। तो दिस 5 मिनट विल बी इक्वल टू k टाइम्स a क्यूब अपॉन 6a स्क्वायर, क्योंकि क्यूब ही तो लिखा है यहाँ पे, सो दिस विल बी इक्वल टू इसका होल स्क्वायर होगा k टाइम्स a अपॉन 6 का होल स्क्वायर। दिस थिंग इज क्लियर। नाउ इन सेकेंड पार्ट द क्वेश्चन इज सेइंग दैट व्हाट विल बी द सॉलिडिफिकेशन टाइप ऑफ क्यूब सेम मटेरियल विच इज 8 टाइम्स हैवियर। तो हैवी का मतलब क्या होता है, जिसका आप वेट ज्यादा हो, तो वेट सीधे हम मास से कंपेयर कर सकते हैं कि भाई M1 जो M2 है वो 8 टाइम्स M1 होगा, ओके और मास क्या होता है आपका रो इंटू वी वी वन, ये हो जाएगा 8 टाइम्स रो इंटू वी टू। अब डेंसिटी तो बराबर ही होगी, तो V2 दिस इज V1, so v2 would be equal to 8 times of v1. now just write this volume in terms of your
जो आपका लेंथ है उसके टर्म में लिखते हैं। तो मान लीजिए जो फाइनल है आपका उसका a2 है साइड, सो a2 क्यूब वुड बी इक्वल टू 8 टाइम्स a1 क्यूब। ओके, सो a2 इक्वल टू 2 टाइम्स a1। दिस थिंग इज क्लियर नाउ? सो जस्ट राइट द एक्सप्रेशन फॉर द सॉलिडिफिकेशन टाइम ऑफ सेकेंड क्यूब, और लेट्स से दैट इज t2। सो t2 वुड बी इक्वल टू k टाइम्स a2 अपॉन 6 का होल स्क्वायर। This expression will come. Now just put the value of a2. a2 is equal to 2 times a1. Let's say this is a1. So what will happen here? a2 equal to 2 times a1. So a1 upon 3 ka whole square. Okay. This thing is clear. e2. Now this is equation number 2. And this was equation number 1. Now just divide equation number 2 by 1. 2 divided by 1. So what will happen? T2 upon 5 would be equal to, ab yahan pe thoda sa dhyan se dekhiyega, A1 upon 36 square kar raha hu main, equal to ye dekhiye iska jo 9 upar chala jayega, 9 upon aur A1 square niche aa jayega। ओके, सो a1 स्क्वायर से a1 स्क्वायर कैंसिल हो गया। आई एम डूइंग सम मिस्टेक्स हियर, ये गलत मैंने लिखा है, दोबारा लिख दो। ओके, सो t2 से आप डिवाइड कर रहे हो, तो t2 यहां पर a1 स्क्वायर, ये वाली चीज लिख रहा हूं मैं यहां पे, ध्यान से देखिएगा, a1 स्क्वायर अपॉन 9। ओके, एंड t2 इज डिवाइडेड बाय 1, सो 1 वाला कंपोनेंट यहां पे रेसिप्रोकल वे में लिखोगे आप, तो 36 ऊपर आएगा और a1 स्क्वायर नीचे आएगा। तो a1 स्क्वायर से a1 स्क्वायर कैंसिल हो गया और ये 9 से 4 टाइम्स में ये चला गया, तो t2 आपका आ जाएगा 20 मिनट्स। ओके, सो इन दिस वे यू कैन सॉल्व द क्वेश्चन। अब प्रैक्टिस से आप इसको और आसानी से, आप देखो मैं तो यहां पे लिख लिख के सॉल्व कर रहा हूं। If you are doing practice by observing only, you can give me the answer like this. The volume is 8 times. So simply 8 times hai. So side will be 2 times. Simple pata chal gaya. And we know the ratio of volume upon area for cube is a by 6. Okay. So a by 6 to same hi hoga. And this is 5. And aapka a by 6 ye wala ratio hota hai. And second one is aisa kuch hai. Okay. And t is related to this. So t is proportional to your side आपका दुगना हो रहा है, there is power, side आपका दुगना हो रहा है और power भी दो है, तो चार गुना हो जाएगा solidification time, so directly you can write that 4 times of 5 which is 20, okay, तो आप ऐसे भी solve कर सकते हैं, but after practicing ये सिर्फ आप कर पाओगे, अगर आप अभी starting में आपको पहले तो पूरा ऐसे लिखकर solve करना पड़ेगा, and after practicing you can give the answer orally also, okay, now the last question of today, नहीं एक और होगा इसके बाद, second last। सो ग्रीन सैंड मॉल्ड क्या इंडिकेट करता है, ये मैंने आपको बताया था, ग्रीन सैंड का मतलब ये नहीं है कि भाई द कलर ऑफ सैंड इज ग्रीन, इसका ऐसा कोई मतलब नहीं होता। ग्रीन सैंड रिप्रेजेंट द मॉइस्ट सैंड, तो मॉल्ड इट मींस मॉल्ड सैंड जो है वो मॉइस्चर कंटेन कर रहा है, उसके अंदर मॉइस्चर है, तो ये चीज बेसिक है, आपको याद ही होगा, मैंने ऐसे ऐड कर दिया था, क्वेश्चन पूछा गया था, तो अगेन सॉरी अबाउट द नॉइज, उसका मैं कुछ नहीं कर सकता हूँ। ओके, अब यहाँ पर हम कुछ कंपोनेंट यूज करते हैं अपने कास्टिंग में, एंड वो किस लिए यूज करते हैं, फॉर व्हाट पर्पस वी यूजेस डिफरेंट एलिमेंट्स इन कास्टिंग, दिस क्वेश्चन इज बेस्ड ऑन दैट पार्ट। सो लेट्स स्टार्ट विद ऑप्शन नंबर 1 व्हिच इज पी। सो इन पी देयर इज रिटन मेटालिक चिल्स। चिल्स के लिए मैंने आपको बताया था कि भाई चिल्स कहाँ यूज होता है, प्रोग्रेसिव सॉलिडिफिकेशन के लिए, जहाँ पे एरिया थोड़ा सा छोटा पड़ जाता है वहां के लिए यूज करते हैं, जैसे ये वाला कॉर्नर है, यहाँ पे एक मेटेलिक पीस प्रोवाइड कर देते हैं और ये मेटेलिक जो पीस है यहाँ से एक्स्ट्रा हीट एब्जॉर्ब कर लेता है, जिससे कि प्रोग्रेसिव सॉलिडिफिकेशन होता है। अब कहीं लिखा है इस पे प्रोग्रेसिव सॉलिडिफिकेशन, यस लिखा है, फोर्थ ऑप्शन, तो पी से आप 4 को मैच कर दो, ठीक है। सो आई थिंक दिस थिंग इज क्लियर, यहाँ पे पहला पी का 4 कैसे हुआ पता चल गया, एक एक करके आगे चलेंगे। नाउ क्यू चैपलेट के लिए मैंने आपको बताया था कि भाई जब आप 4 देते हो अपने कास्टिंग के अंदर, व्हेन यू कास्ट समथिंग एंड लेट्स से यू वांट मेक समथिंग हॉलो स्ट्रक्चर, तो हॉलो स्ट्रक्चर बनाने के लिए आप यहाँ पे कोर देते हो और कोर को सपोर्ट देने के लिए यहाँ पे आप चैपलेट फिट करते हो।
ठीक है। तो ये जो चैपलेट है जो कोर को सपोर्ट करता है उसी, वही तो चैपलेट होता है, यहाँ पे हमने डायग्राम में आपको बताया था। तो दिस थिंग इज नोन एज चैपलेट एंड दिस थिंग योर कोर, ये चीज हमने देख रखी है। अगेन तो यहाँ पर कहीं है ऐसा कि जहां पर सपोर्ट की बात आ रही है, सपोर्ट फॉर क्या, क्यू इज मैचिंग विद वन, ओके, तो क्यू सेवन की मैचिंग हो गई। तो देखिए जो चीज हम पढ़े हैं उसी पे बेस्ड क्वेश्चन आ रहा है, तो अगर आप एक बार थोड़ा सा कॉन्सेप्चुअल चीज थोड़ा समझ के कर लेंगे तो क्वेश्चन करने में आपको प्रॉब्लम आएगी नहीं, आप इजीली करते चले जाओगे, कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। आर राइजर इज प्रोवाइडेड बेसिकली फॉर कंपनसेटिंग द श्रिंकेज अमाउंट ऑफ मोल्टन मटेरियल, जो भी आपको जो श्रिंकेज होता है, बिकॉज ऑफ श्रिंकेज यू नीड टू प्रोवाइड एक्स्ट्रा मटेरियल। और कौन सा श्रिंकेज? लिक्विड श्रिंकेज और सॉलिडिफिकेशन श्रिंकेज। सो एक्स्ट्रा मोल्टन मेटल होता है राइजर के पास, इसलिए इसको रिजर्वायर भी बोल सकते हैं। यस, ऑप्शन टू जो ऑप्शन टू है वो ऐसा ही कुछ बोल रहा है। सो आर इज मैचिंग विद ऑप्शन नंबर टू। नाउ यस, अब देखो जिसको नहीं पता वो ये कहेगा भाई कोई बात नहीं, अब जो रिमेनिंग बच रहा है वो आपका ऑप्शन नंबर एस से ऑटोमेटिकली मैच हो जाएगा। बट वी नीड टू अंडरस्टैंड व्हाई दिस एक्सोथर्मल पैडिंग इज मैचिंग विद कंट्रोल कूलिंग ऑफ क्रिटिकल सेक्शन। सो आई डिस्कस दिस थिंग कि हमारे पास मान लीजिए कोई ऐसा कास्टिंग है जिसमें कॉर्नर्स वगैरह होते हैं, तो कॉर्नर्स को फॉर सेविंग कॉर्नर्स फ्रॉम इरोजन एज वेल एज फॉर प्रोवाइडिंग दिस प्रोग्रेसिव कूलिंग वी प्रोवाइड सम स्ट्रक्चर लाइक दिस पैडिंग विच इज मेड ऑफ मेटल। ओके, अब ये पैडिंग क्या करता है, कहीं कहीं इंसुलेटर का भी होता है, बहुत जगह ये डिपेंड करता है मटेरियल पे और यूजेस पे। अब ये पैडिंग क्या करता है, ये एक्सेस हीट तो एब्जॉर्ब करता ही है, दिस इज योर पैडिंग एंड दिस ऑल्सो प्रिवेंट योर दिस कॉर्नर फ्रॉम इरोजन। ओके, सो यहाँ पर इरोजन वाला ऑप्शन तो नहीं है लेकिन कूलिंग वाला क्रिटिकल सेक्शन के लिए दे रखा है, सो ऑप्शन नंबर थ्री इज द करेक्ट मैच। सो दिस कॉम्बिनेशन इज योर करेक्ट आंसर, याद रखिएगा, ठीक है, दिस इज योर करेक्ट कॉम्बिनेशन। ओके, अब आप कहोगे सर मतलब सम डाउट मे अकर इन सम स्टूडेंट्स माइंड दैट दिस कंट्रोल कूलिंग ऑफ क्रिटिकल सेक्शन एंड प्रोग्रेसिव सॉलिडिफिकेशन, दिस मेटेलिक चिल कैन ऑल्सो बी मैच विद दिस कंट्रोल कूलिंग ऑफ क्रिटिकल सेक्शन। नो, आपको यहाँ पर जब भी आप मैचिंग करोगे, वेन एवर यू डू दिस मैचिंग काइंड ऑफ क्वेश्चन, यू नीड टू फाइंड आउट द मोस्ट अप्रोप्रिएट ऑप्शन। तो मेटेलिक चिल, या मेटेलिक चिल इज ऑल्सो वर्क इन कंट्रोल कूलिंग रेट, बट if you are comparing this metallic chaplet and chills, yes, they both in the first features of both is same, which is progressive cooling, but the second feature of chaplet is to stop the erosion, okay, to reduce the erosion, and erosion hota kya hai, critical section mein hota hai jo sharp corners wagera hote hain, to isliye this option number 3 is the most suitable correct option for metallic chaplets, exothermic padding, ठीक है, दैट्स वाई एस जो है आपका कंट्रोल कूलिंग ऑफ क्रिटिकल सेक्शन से मैच करता है। सो दिस इज योर करेक्ट कॉम्बिनेशन। सो दिस वॉज ऑल अबाउट योर कास्टिंग थिंग, सो आई हैव कवर्ड ऑल द कास्टिंग पोर्शन एज पर योर गेट सिलेबस एंड आई हैव ऑल्सो सॉल्वड नियर अबाउट 34 क्वेश्चंस बेस्ड ऑन प्रीवियस ईयर पेपर्स, सम ईएससी क्वेश्चंस, सम गेट क्वेश्चंस, मोस्टली फ्रॉम गेट पेपर्स। सो फ्रॉम माई साइड आई कंप्लीटेड द होल कास्टिंग, बट आपके साइड से अभी भी चीजें रहती हैं, आपको प्रैक्टिस करना है, यू नीड टू डू प्रैक्टिस, यू नीड टू सॉल्व प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस, यू नीड टू सॉल्व क्वेश्चंस फ्रॉम एनीवेयर, एंड इफ यू फेस एनी काइंड ऑफ डिफिकल्टी यू नीड टू शेयर दैट प्रॉब्लम इन योर टेलीग्राम ग्रुप, यू कैन राइट डाउन इट एंड कॉमेंट सेक्शन ऑल्सो, सो वी विल डेफिनेटली हेल्प यू आउट। और इफ यू आर लाइकिंग दिस वीडियो, इफ यू आर लाइकिंग दिस लेक्चर सीरीज, आई विल सजेस्ट यू टू शेयर दिस ऑल प्लेलिस्ट एंड लेक्चर्स विद योर फ्रेंड्स ऑल्सो, जिससे कि हमें मोटिवेशन मिले और हम ट्राई करें कि और अच्छा आपके लिए कुछ करें, और हम ट्राई करेंगे कि आगे आपके लिए क्वेश्चन बैंक वगैरह सारी चीजें भी स्टार्ट करें। सो फॉर इनकरेजमेंट पर्पज के लिए आप इसको शेयर और लाइक जरूर करिए जो भी प्लेलिस्ट और लेक्चर्स आ रहे हैं। ओके, थैंक यू फ्रॉम माई साइड।